Good morning, students. How are you? I hope you all are fine and also completed the book work of this chapter Around the World. Okay, in the last class we have covered some question answers and book work of this story Around the World. I think up to here you have completed. Okay, this question number 4. Okay, so in today's class we will start from here, from page number 162. In this story or in this chapter there are some maps given. Okay, so and some questions are also given according to this map. So after understanding or after reading a map, you have to answer the questions given. Okay, so one by one there are some maps given, like one ye wala map hai aapka, theek hai. Next एक आपको इस तरीके का मैप दिया हुआ है, तो आपको कुछ मैप्स दिए हुए हैं. ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू हैव टू आंसर द क्वेश्चंस. ओके, सो वन बाय वन लेट्स सी. दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन गिवन ऑन पेज नंबर 162. इन दिस, फ्रॉम दिस मैप, दिस क्वेश्चंस आर गिवन हियर. लुक एट द व्यू ऑफ द क्लासरूम फ्रॉम अबव. ओके, सो दिस इज द व्यू ऑफ द क्लासरूम. नाउ यू हैव टू लुक, ये आपको ऊपर से. ओके, सो दिस इज द व्यू ऑफ द क्लासरूम फ्रॉम द अबव. ऊपर से अगर हम देख रहे हैं तो अवर क्लासरूम लुक्स लाइक दिस. ओके, सो नाउ आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. यू हैव यूज वर्ड्स लाइक फ्रंट, बैक, लेफ्ट एंड राइट. ओके, सो व्हाइल आंसरिंग द क्वेश्चंस गिवन हियर, यू हैव टू यूज द वर्ड्स लाइक फ्रंट, बैक, लेफ्ट एंड राइट. ओके, बिकॉज इन दिस क्वेश्चंस आपको पूछा है हाउ मेनी डोर्स, तो आपको बताना है डोर्स कितना है एंड वेयर, लेफ्ट और राइट वो कहां पर है. ओके, सो लेट्स सी वन बाय वन हम क्वेश्चंस देखते हैं. यस, रीडिंग ए मैप में, अभी ये देखिए आपको यहां पर, हेयर यू कैन सी द डोर, विंडो, ब्लैक बोर्ड इज हेयर, बुलेटिन बोर्ड इज हेयर, एक म्यूजियम टेबल है, चेयर, टीचर्स टेबल, एंड देन दिस इज द फ्रंट रो, दिस इज द मिडल रो एंड दिस इज द बैक रो. ओके, दिस इज द लेफ्ट पोजिशन हेयर एंड दिस इज द राइट. जो भी चीजें, ऑल दोज थिंग्स विच आर हेयर वी कॉल देम राइट हैंड साइड में है ये, एंड दीज आर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड. ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाउ मेनी डोर्स एंड विंडोज. फर्स्ट क्वेश्चन सी अबव हेयर, how many doors and windows are there in the classroom. So now in this question you have to tell how many doors and windows. So where are the doors? Here, and these are two windows on the right hand side, and these are window and door on the left hand side. Okay, so we can write the answer, there are two windows on the right side and one window and one door on the left side. Okay, two window on the this and this, two window on the right side and one door and one window on the left side. Okay, question number 1 is clear. Now come to second question, blackboard kahan par hai. So blackboard is here, so what will we write? The blackboard is in front of the classroom at the left side. Okay, because in the question it is given that we have to use the word front, left, right. So what we write? The blackboard is in front of the classroom. Classroom ke front mein hai and at the left side. Okay, I think this question is also clear. Now how many rows of desks are there in the middle and back rows? Okay, so these are the front row, then middle row and the back row here. So you have to tell how many rows of desk are there in the middle. मिडल में कितने डेस्क रोज हैं एंड एट द बैक. सो वन रो इन द मिडल, टू रोज, वन एक ये एंड वन इज दिस, एंड बैक में वन दिस एंड वन दिस. सो टू रोज, देयर आर टू रोज ऑफ डेस्क इन द मिडल एंड टू रोज ऑफ डेस्क इन द बैक रो. ओके, दिस इज द मिडल रो एंड दिस इज द बैक रो. यू कैन सी वन रो एंड द सेकेंड रो, देन one row and the second row. Okay, so there are two rows of desks in the middle and two rows of desk in the back row. Okay, so these three questions are given here. ये हमारे complete हो गए. Now इसके बाद ही यहाँ पर एक और question ये दिया हुआ है, just इसके साथ ही एक picture दिया हुआ है.
यहाँ पर कुछ फिलअप्स दिए हुए हैं. देर आर थ्री फिलअप्स गिवन हियर. यू हैव टू कंप्लीट दिस फिलअप्स अकॉर्डिंग टू द पिक्चर और द मैप गिवन अबव. ओके, दिस इज ऑल्सो ऑन पेज नंबर 162. लेट्स सी, फर्स्ट वी विल अंडरस्टैंड दिस मैप. दिस इज द क्लासरूम्स. यहाँ पर क्लासरूम्स है. देर आर नीम ट्रीज हियर. दिस इज द एरिया फॉर प्ले ग्राउंड. दिस इज द गुलमोहर. दीज आर द गुलमोहर ट्रीज. And these are the marigold trees or plant. These are the mango trees. This is the entrance. Okay, entrance, and this is the way. Hana, you will enter the school from here. And then these are the classroom. This is the playground. And other jo bhi cheeze hain yahan par, wo plants or trees diye hue hain. Garden hai ye. This is the rose bushes. Okay, so now according to this, you have to complete these sentences. There are dash trees between the classroom and the playground. So first of all, you have to find out the classrooms here and the playground here. So now you have to tell there are dash trees. So kaun se trees hain dono ke beech mein? Neem trees. Okay, so what will come here? The neem. There are neem trees. Okay, and you can write two trees also. There are two trees or there are neem trees between the classroom and the playground. Okay, very simple questions. After looking the picture or the map, you have to answer the questions. Now come to second sentence. The dash trees line the passage from the entrance. Okay, the dash trees. So now you have to tell which tree line the passage from the entrance. Where is entrance? This. And where is the passage after entrance? This is the way. So which trees line the passage with the entrance? Here it is given, the mango trees. The mango trees line the passage from the entrance. Okay, now third sentence. Many dash trees are along the side of the playground. Many dash trees are along the side of playground. Where is playground? Here is playground. Many trees are along the side of playground. Playground ke side mein bahut sare trees hain. To kaun se trees dikh rahe hain side mein? Yahan pe bahut sare dekhiye, gulmohar trees. So what will come here? Gulmohar trees. Many gulmohar trees are along the side of the playground. So first of all, you have to find the location of the things given. This is suppose in this sentence playground is given. So first try to locate the playground, then see what the question is saying. Okay, many good trees. So you have to find out the trees. Okay, clear? Once again, there are neem trees between the classroom and the playground. The mango trees line the passage from the entrance. Many gulmohar trees are along the side of the playground. Okay, understood? Okay, so please first try to find out the answer by yourself, then see whether your answer is correct or not. Okay, you will find all these maps very interesting if you do like this. Now come to page number 154 page par aaiye. Okay, so in this, after this map or this picture, some questions are given below. Okay, these you have to tell the answers of these questions according to the map. Okay, so let's see. First question: what does the dotted line on the map show? Okay, this is the map. And what does the dotted line? So first of all, you have to find the dotted line. Dotted line kahan par hai? Here. Okay, this is the dotted line. So what does the dotted line on the map show? Map mein dotted line kya show kar rahi hai? So you can see dotted line starts from the Ajay's house and it is going to school. Hana? So we can say dotted line, the dotted line shows route from Ajay's house to his school. You can see here also it is written Ajay's route. This is the Ajay's route because this line starts from Ajay's house to school.
Okay, the dotted line shows route from Ajay's house to his school. Okay, so similarly, like in this question, first you have to find out ki hum kiski baat kar rahe hain. So question is asking about dotted line. So you have to find out the dotted line first, then see the answer. Next, second question is, what route would Ajay take to get to the boat club? Okay, what road would Ajay take? Okay, Ajay kaun sa road lega take to get to the boat club? So where is boat club? This is the boat club. Okay, so Ajay's या तो यहाँ से अशोका रोड से जा सकता है, या फिर वो यहाँ अजय ये वाले रूट से यहाँ आ सकता है, अदरवाइज वो कस्तूरबा गांधी मार्ग से सीधा ऐसे आ सकता है. सो व्हाट रोड वुड अजय टेक टू गेट टू द बोट क्लब? कस्तूरबा गांधी मार्ग. ओके, सो फ्रॉम द कस्तूरबा गांधी मार्ग अजय कैन कम फ्रॉम हिज हाउस टू द बोट क्लब. ओके, नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन इज, व्हाट बिल्डिंग इज नेक्स्ट टू द पिकनिक एरिया? ओके, व्हाट बिल्डिंग इज नेक्स्ट टू द पिकनिक एरिया? सो द क्वेश्चन इज आस्किंग अबाउट द बिल्डिंग एंड नेक्स्ट टू द पिकनिक एरिया. पिकनिक एरिया, सो फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड आउट द पिकनिक एरिया. वेयर इज पिकनिक एरिया? हियर, दिस इज द पिकनिक एरिया. सो द क्वेश्चन इज आस्किंग व्हाट बिल्डिंग इज नेक्स्ट टू द पिकनिक एरिया? सो यू कैन सी इंडिया गेट. हियर इट इज रिटन इंडिया गेट. सो इंडिया गेट इज नेक्स्ट टू द पिकनिक एरिया. Okay, so answer is India Gate. Okay, now fourth question, what road passes by Ajay's house? What road passes by Ajay's house? So the question is asking about the road and which passes by Ajay's house. So where is Ajay's house? Ajay's house is here. So उसके घर से कौन सा road होकर गुजर रहा है जो आगे ऐसे चला जाता है? This is Ring Road. है ना, रिंग रोड पासेस बाय अजेज हाउस. ओके, नाउ फिफ्थ क्वेश्चन, व्हाट अदर वे कुड अजय यूज टू गेट फ्रॉम हिज हाउस टू हिज ग्रैंड मदर्स हाउस? सो द क्वेश्चन इज आस्किंग अबाउट द रूट और द अदर वे और द रोड कुड अजय यूज टू गेट फ्रॉम हिज हाउस अपने घर से टू हिज ग्रैंड मदर्स हाउस. वेयर इज ग्रैंड मदर्स हाउस? हियर. सो व्हाट द अदर वे कुड अजय टेक? सो ही कैन कम फ्रॉम द अशोका रोड, वो यहां से आ सकता है. ही कैन कम फ्रॉम द कस्तूरबा गांधी रोड, देन द पिकनिक एरिया, पिकनिक एरिया से होकर देन स्कूल, सॉरी ग्रैंड मदर्स हाउस. सो अशोका रोड एंड सेकेंड इज कस्तूरबा गांधी रोड, then picnic area, then grandmother's house. So he can take two road or two routes, from the Ashoka road also and from the Kasturba Gandhi road to picnic area and then mother's house. Okay, so these two maps are given. According to the maps you have to write the answers of the questions. Okay, yes. Now on this page, one more question is given below this, below these questions. Now write, under the heading now write, one more question is given here. Use verbs like go, turn, cross, or the question is saying ki you have to use prepositions also, like across, between, in front of, back, beside, near, behind. Okay, so these are the prepositions. You will came to know more about it when you will be in the higher classes. Okay, so verb means kriya. In Hindi, hum isko verb ko kya bolte hain? Kriya. Go, jaise jao, turn, mudo, cross karo ise. So these are the verbs. Now you have to make sentences about how you get home from school. Okay, so you have to write here the sentences about how you get home from school. कि आप घर से, स्कूल से कैसे घर आते हैं, आपको वो सेंटेंसेस लिखने हैं विद द हेल्प ऑफ दीज वर्ड्स और प्रिपोजिशंस. यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम दीज वर्ड्स एंड प्रिपोजिशंस हियर. ओके, सो लेट्स सी, आई हैव मेड दीज सेंटेंसेस, यू कैन राइट योर ओन सेंटेंसेस ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल,
I go straight from school gate to ONGC North Campus Main Gate. Okay, so like in our school, we go straight from school gate. हम school gate से straight जाते हैं to ONGC North Campus Gate. Then I then turn right. फिर हम right में मुड़ते हैं and walk to the main road. फिर main road आ जाता है. Okay, so with the help of these direction, turn right, go straight. Okay, so we can make sentences like these. I go straight from school gate to ONGC North Campus Gate. I then turn right and walk to the main road. Okay, this is the first sentence. Second sentence is, City Park is beside the main road. Okay, so beside the main road, there is City Park. My home is behind this City Park. Okay, so my home is, so I'm also telling the location of my house that my home is behind this City Park. Okay, so after crossing the main road, okay, so after crossing the main road, I take right turn. मैं right turn लेती हूँ and reach my house. और फिर मैं अपने घर पहुँच जाती हूँ. Okay? So I go straight from school gate to ONGC North Campus Gate. I then turn right and walk to the main road. City Park is beside the main road. My home is behind this City Park. After crossing the main road, I take right turn and reach my house. Okay, so I write these sentences about myself. You can write your own sentences also about how you get home from school. Okay, now on page number 164, one small poem is given. Okay, you have to just read this poem. Like, day by day I float my, here the this is the poem written by Rabindranath Tagore. Okay, so he is sharing the experience of how he float paper boats. है ना, बारिश होती है, हम लोग paper boats बनाते हैं, पानी में उसको तैराते हैं. तो Rabindranath Tagore ji is sharing the experience. Okay, so I am reading these lines here. Day by day I float my paper boats, one by one down to the running stream. ठीक है, जो पानी की धारा बह रही है. सो डे बाय डे आई फ्लोट माय पेपर बोट्स, इन बिग ब्लैक लेटर्स आई राइट माय नेम ऑन देम. ओके, सो ही राइट हिज नेम ऑन द बोट एंड द नेम ऑफ द विलेज वेयर आई लिव. ओके, ही आल्सो राइट्स द नेम ऑफ द विलेज वेयर ही लिव. आई होप दैट समवन इन सम स्ट्रेंज लैंड विल फाइंड देम एंड नो हु आई एम. सो ही इज thinking or imagining that the boat will go somewhere else to some strange person or to some strange land where the other people also know who I am or who he is. वो कौन है उसके बारे में जानेंगे कि उनका क्या नाम है, वो कहां पर रहते हैं. I load my little boats with surely flowers from our garden. ठीक है, ये प्लांट होता है, पौधा होता है फ्लावर का. मैं अभी आपको इसका पिक्चर दिखाती हूँ. आई लोड माई लिटिल बोट्स विद शूली फ्लावर्स फ्रॉम आवर गार्डन एंड होप दैट दीज ब्लूम्स ऑफ द डॉन विल बी कैरिड सेफली टू लैंड इन द नाइट. सो हियर रविंद्रनाथ टैगोर जी इज इमेजिनिंग दैट कि दीज फ्लावर्स इन द बोट विल ट्रेवल फ्रॉम दिस प्लेस टू द सम अदर स्ट्रेंज प्लेस. ओके, एंड फ्रॉम द डॉन टू लैंड इन द नाइट. जब वो बोट वहां पर पहुंचेगी तो वो सोच रहे हैं कि उस टाइम देयर विल बी नाइट टाइम, वहां पर रात हो जाएगी. ओके, सो दिस इज द वेरी स्मॉल पोएम गिवन हियर एंड शूली फ्लावर्स आर दीज टाइप्स, इस तरीके के फ्लावर्स होते हैं. ओके, शूली फ्लावर्स जिसको हम नाइट फ्लावरिंग जैस्मीन भी बोलते हैं. ओके, सो यू कैन सी द पिक्चर्स ऑल्सो हेयर. Okay, so according on the basis of this poem, in this book some questions are also given, like how you send messages to the other person. Okay, so just see here, discuss with your partner how you would send a similar message to someone. If you want to tell the name or where do you live to the other persons who are living at some other place, so how you send a similar message. Okay, and also find out how people sent messages in olden days. पुराने समय में लोग कैसे messages भेजते थे and how they sent them nowadays. और आपको उसको compare करके बताना है कि वो अभी कैसे भेजते हैं. Okay, so if this question comes to me कि
आप कैसे सिमिलर काइंड के मैसेजेस भेजेंगे, तो मैं इमेजिन कर सकती हूँ कि आई वुड लाइक टू यूज काइट ऑल्सो ना, आई वुड लाइक टू यूज काइट टू सेंड ए सिमिलर मैसेज टू समवन. ओके, आई विल राइट माई नेम और माई एनीथिंग अबाउट मी, कि मेरी हॉबीज क्या है, वेयर डू आई लिव, मैं कहाँ पर रहती हूँ. आई राइट ऑन द काइट एंड फ्लाइट, तो मैं उसको फ्लाई कर उड़ा दूंगी तो वो कहीं और पहुंच जाएगी. सो आई वुड लाइक टू यूज काइट टू सेंड ए सिमिलर मैसेज टू समवन. ओके, नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन का आंसर देखते हैं. इन ओल्ड डेज पीपल सेंट मैसेज वाया पिजन्स. यू कैन ऑल्सो सीन इन दिस फिल्म्स ऑल्सो कि पिजन यूज होता था और सेंडिंग मैसेंजर्स, और या तो एक मैसेंजर होता था, उसको कुछ भी चिट्ठी पर लिखकर, हम लोग कुछ पेपर पर लिख के उसको फोल्ड करके देते थे और उसको बताते थे कि आप इसको यहाँ पर लेकर जाइए, तो वो उसको लेकर जाते थे, जिनको हम मैसेंजर्स बोल सकते हैं, कि मैसेज लेने वाला, ठीक है, या मैसेज देने वाला, उसको हम इंग्लिश में मैसेंजर्स बोलेंगे. सो इन ओल्ड डेज और इन ओल्ड टाइम्स पीपल सेंट मैसेजेस और मैसेज वाया पिजन्स और सेंडिंग मैसेंजर्स. ओके, एंड नाउअडेज वी यूज ईमेल. अभी हम ईमेल करते हैं, मेल करते हैं, एसएमएस करते हैं, फैक्स एंड व्हाट्सएप एटसेट्रा टू सेंड मैसेजेस, है ना. अभी आप देख सकते हैं कि हम लोगों को अगर कोई मैसेज मिलता है, कहीं से मेल मिलता है, हम बहुत बार बोलते हैं कि आपको एक मेल आया होगा, है ना. मैसेजेस एसएमएस करते हैं, फैक्स भी हम वो ऑफिसेज वगैरह में यूज होता है, ये फैक्स भी करते हैं, और व्हाट्सएप पे भी मैसेजेस आप जैसे देख सकते हैं. ओके, सो नाउअडेज वी यूज ईमेल, एसएमएस, फैक्स, व्हाट्सएप एटसेट्रा टू सेंड मैसेजेस. ओके, सो दीज क्वेश्चंस आर जस्ट फॉर डिस्कशन, देयर इज नो नीड टू राइट दीज क्वेश्चंस इन योर कॉपी. ओके, सो ऑन दिस पेज, पेज नंबर 157, वन मोर क्वेश्चन इज गिवन. आई थिंक सम पेजेस का कुछ नंबरिंग थोड़ा डिफरेंट है, तो आप क्वेश्चन से मैच कर लीजिएगा उसको, क्योंकि बुक में, जैसे अभी कुछ बच्चे बोल भी रहे थे कि मैम हमारी बुक में ये चैप्टर नहीं है, तो आप थोड़ा सा इसको चेक करके ही क्वेश्चन देखिएगा. क्वेश्चन तो मैं आपको दिखा ही रही हूँ, तो प्लीज आप उससे मैच करके ही आंसर लिखिएगा. ओके, सो लेट्स सी दिस थर्ड क्वेश्चन हियर. Which do you think would be more fun? Okay, traveling by aeroplane or sailing on a ship? Write why you think so. Okay, which do you think would be more fun? आपको किस में ज़्यादा मज़ा हो आएगा? Traveling by aeroplane, आप aeroplane से जब travel कर रहे हैं, या फिर आप ship में sail कर रहे हैं, ship में बैठ के पानी में जा रहे हैं. So this is answer of this question is different for all of you, है ना. किसी को हो सकता है एरोप्लेन में मजा आए, किसी को हो सकता है शिप में मजा आए, तो यू कैन राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन बाय योर ओन. बट आई एम गिविंग यू वन एग्जांपल हियर, लाइक इफ आई थिंक कि मुझे, मैं कैसे, विच इज मोर इंटरेस्टिंग फॉर मी, ट्रेवलिंग बाय एरोप्लेन और सेलिंग ऑन अ शिप, देन माय आंसर इज सेलिंग ऑन अ शिप विल बी मोर फन. ओके, फॉर मी सेलिंग ऑन अ शिप विल बी मोर फन बिकॉज I will be able to see various sea creatures, है ना. जब मैं ship से जाऊंगी तो मुझे बहुत अलग अलग sea creatures मिलेंगे, बहुत type की fishes मिलेंगी, ठीक है. Watching sun rise and sunset would be great experience. जब हम उसमें जाएंगे तो पानी में रहकर, जब पानी में हम boat में या ship में जा रहे हैं, उस टाइम अगर हम सनसेट और सनराइज देखते हैं, तो वो बोलते हैं कि बहुत ही उसमें अच्छा लगता है, मजा आता है. तो वॉचिंग सनराइज एंड सनसेट वुड बी ए ग्रेट एक्सपीरियंस. ओके, सो फॉर मी सेलिंग ऑन अ शिप विल बी मोर फन फॉर मी. ओके, सो यू कैन राइट योर ओन आंसर्स हियर, बट यू हैव टू चूज फ्रॉम दीज टू ओनली, ट्रेवलिंग बाय एरोप्लेन और सेलिंग ऑन अ शिप, ठीक है. इन दोनों के बारे में ही लिखना है, इससे नेक्स्ट अलग नहीं लिखेंगे आप, ठीक है. ओके, नेक्स्ट वन मोर क्वेश्चन, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन. आप इसको एक बार देख लीजिए, इस वीडियो में ये लास्ट क्वेश्चन है. लुक एट द फॉलोइंग वर्ड्स, दे आर ग्रुप नेम. ओके, सो समटाइम्स व्हेन, अगर कोई एक सिंगल होता है, लाइक वन सोल्जर, एक सिपाही है, एक जवान है, तो हम उसको सोल्जर बोलेंगे. बट इफ देर आर सो मैनी सोल्जर्स प्रेजेंट इन एट सम प्लेस, सो वट वी कॉल देम. सो उनके लिए जब भी कभी ग्रुप होता है, तो हम उसमें उनको एक अलग नाम से बोलते हैं. कुछ चीजों के लिए हमने उनको एक नया अलग फ्रेज दिया है, जैसे ट्रूप ऑफ सोल्जर्स.
ओके, जब बहुत सारे सोल्जर्स होंगे तब हम उसको ट्रूप ऑफ सोल्जर्स बोलेंगे। जैसे क्रिकेटर होते हैं, क्रिकेटर है या कोई भी स्पोर्ट्स है उसमें अलग अलग है तो वो एक प्लेयर है, लेकिन जब वो एक साथ होता है तो हम उसको टीम बोलते हैं, टीम ऑफ प्लेयर्स, है ना। लाइक सिमिलरली गिवन हियर आल्सो, टीम ऑफ प्लेयर्स, है ना। प्लेयर तो कोई भी एक सिंगल के लिए बोलेंगे, लेकिन अगर वो सब एक साथ खेलते हैं एट दैट टाइम वी यूज टीम ऑफ प्लेयर्स। ओके, swarm of bees, when there are so many bees then we can say swarm of bees. Okay, when there are so many puppies, jab ek sath bahut sare puppies hain to at that time we use litter of puppies. And for similarly ships also, when there are so many ships, hai na, shipyard mein jab bahut sari ships khadi hoti hain, ya fir kabhi imagine agar kabhi kahin pe ladai ho jati hai, bahut sare ships jaate hain, to hum unko bolte hain fleet of ships. Okay, fleet of ships. And books, बुक्स तो अभी हमारे पास भी हैं, बैग में होती हैं, घर में हैं आप सबके पास। व्हेन देयर आर सो मेनी बुक्स प्रेजेंट एट वन प्लेस एट दैट टाइम वी यूज द वर्ड लाइब्रेरी ऑफ बुक्स। ठीक है, लाइब्रेरी वो जगह होती है जहां पर बहुत सारी बुक्स होती हैं, है ना। जैसे सिमिलरली इन अदर स्कूल ऑल्सो देयर इज वन रूम जहां पर बहुत सारी बुक्स हैं, सो हम उनको क्या बोलते हैं, लाइब्रेरी, ना, तो लाइब्रेरी ऑफ बुक्स। सो फॉर ग्रुप ऑफ समथिंग वी कैन यूज डिफरेंट डिफरेंट नेम, लाइक ग्रुप ऑफ सोल्जर्स को हम बोलते हैं ट्रूप ऑफ सोल्जर्स, ग्रुप ऑफ बीज को स्वार्म ऑफ बीज, ग्रुप ऑफ प्लेयर्स को टीम ऑफ प्लेयर्स, ग्रुप ऑफ पपीज को लिटर ऑफ पपीज, एंड ग्रुप ऑफ शिप्स फ्लीट ऑफ शिप्स, एंड ग्रुप ऑफ बुक्स को क्या बोलेंगे, लाइब्रेरी ऑफ बुक्स। ओके, सो दीज आर द ग्रुप नेम, सम ऑफ द ग्रुप नेम्स। नाउ इन दिस क्वेश्चन गिवन बिलो हेयर यू हैव टू चूज द ग्रुप नेम गिवन हेयर इन दिस बॉक्स। After choosing the correct word or the correct group word, you have to complete these sentences. Okay, so first see first sentences. The travelers rested. Travelers who are traveling from one place to other. The travelers rested under the dash of trees. Okay, so जब जैसे आप continuous एक के बाद एक पेड़ लगे हुए हैं, continuous trees हैं, at that time हम use करते हैं उसके लिए clump of trees. Okay, clump. So you will write clump of trees here. The travelers rested under the clump of trees. Okay. Second sentence is the dash sang beautifully. Okay. सब जब अगर कोई एक गा रहा है, सिंगर है, ठीक है, जब बहुत सारे सिंगर्स और एक पूरा जैसे बैंड भी बोलते हैं, म्यूजिशियन का बैंड होता है, ठीक है, इसमें अलग अलग जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है वो बजाते हैं तो हम उसको एक बैंड ऑफ म्यूजिशियंस बोलते हैं। ऐसे ही जब कोई गाना गा रहे हैं तो सब जो हर ग्रुप होता है, आप लोग भी जैसे स्कूल में ग्रुप सॉन्ग गाते थे, तो जब हम ग्रुप में कोई चीज गा रहे हैं तो जो ग्रुप सिंगर्स होंगे उसको हम चॉयर्स, द चॉयर सैंग ब्यूटिफुली। ओके, सी एच ओ आई आर। थर्ड इज द डैश ऑफ फ्लावर्स। ओके, व्हेन देयर आर ग्रुप ऑफ फ्लावर्स, जब ग्रुप ऑफ फ्लावर्स होता है तो हम उसके लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, बंच ऑफ फ्लावर्स। ओके, जो ग्रुप ऑफ फ्लावर्स बंच बना देते हैं उसको हम बुके भी बोलते हैं, है ना, लेकिन जो फ्लावर्स एक साथ हैं उसको हम क्या बोलेंगे, द बंच ऑफ फ्लावर्स वाज लाइंग ऑन द टेबल। फ्लावर्स का जो गुच्छा है, बंच है, वो टेबल पर गिरा हुआ था, द बंच ऑफ फ्लावर्स वाज लाइंग ऑन द टेबल। ओके, फोर्थ सेंटेंस इज द गर्ल लुक्ड अप एट द डैश ऑफ स्टार्स। ओके, सो समटाइम्स यू कैन सी इन द स्काई दैट देयर आर ग्रुप ऑफ स्टार्स प्रेजेंट, है ना, कुछ तो अलग अलग होते हैं लेकिन कुछ एक साथ भी होते हैं, है ना, जिससे आप देखते होंगे कि बहुत अलग अलग शेप्स भी, जैसे स्पून आप सब बच्चों ने देखा होगा, सप्तर्षि होता है, सेवन स्टार्स से बना हुआ होता है, एक स्पून जैसा शेप बना होता है, तो उसको हम बोलते हैं क्लस्टर ऑफ स्टार्स। ओके, जब एक ग्रुप ऑफ स्टार्स पास पास में होंगे तो हम उसको उसके लिए यूज करते हैं क्लस्टर ऑफ स्टार्स। Okay, so the girl looked up at the cluster of stars. Next, fifth sentence is the dash of robbers escaped. Robbers मतलब जो चोरी करते हैं उनको हम robbers बोलते हैं या robber बोलते हैं. The dash of robbers escaped. वो बच के निकल गए. So for robbers we use the band of robbers. The band of robbers escaped. Okay, it is not like that कि हम लोग एक word एक के लिए ही use करेंगे. ठीक है, सिमिलरली टीम, टीम प्लेयर्स है, किसी भी स्पोर्ट्स के प्लेयर्स हो सकते हैं, उसके लिए हम टीम वर्ड यूज करेंगे।
ठीक है. सिमिलरली बैंड ऑल्सो आई हैव गिवन वन एग्जाम्पल टू यू दैट बैंड ऑफ म्यूजिशियंस भी बोलते हैं. एंड सिमिलरली वी कैन यूज द बैंड फॉर रॉबर्स ऑल्सो. द बैंड ऑफ रॉबर्स एस्केप्ड. ओके. एंड सिक्स्थ सेंटेंस इज द हंटर शॉट एट द डैश ऑफ बर्ड्स. हंटर जो शिकार करते हैं उन्होंने शॉट किया, जैसे किसी भी चीज से शिकार कर रहे हैं वो बर्ड का. द हंटर शॉट एट द फ्लॉक ऑफ बर्ड्स. ठीक है, जब बर्ड्स आपने स्काई में एक साथ उड़ते हुए देखे होंगे, जब बहुत सारे ग्रुप बर्ड्स जो हैं वो एक साथ उड़ते हैं तब हम उसको फ्लॉक ऑफ बर्ड्स बोलते हैं. ओके, सो दीज आर द सिक्स सेंटेंसेस यू हैव टू कंप्लीट आफ्टर चूजिंग द करेक्ट ग्रुप वर्ड फ्रॉम द बॉक्स गिवन. ओके, यू हैव गिवन वन बॉक्स हियर लाइक दिस, सो यू हैव टू कंप्लीट दीज सेंटेंसेस. फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 5 वी विल डू इन द नेक्स्ट क्लास, बिकॉज इस चैप्टर में थोड़ा सा बहुत ज्यादा बुक वर्क दिया हुआ है. तो अभी 4 तक कंप्लीट करिए इस वीडियो से. नेक्स्ट क्लास में हम लोग 5 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और रिमेनिंग बुक वर्क कंप्लीट करेंगे. ओके, वी विल कंप्लीट दिस चैप्टर इन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन यू प्लीज कंप्लीट दिस वर्क, जो भी मैंने आज आपको दिया है इस वीडियो में कराया है बुक वर्क, आप उसको कंप्लीट करिए. वी विल मीट इन द नेक्स्ट क्लास एंड विल कंप्लीट दिस चैप्टर. Okay, till then, bye bye and take care.